मॉर्निंग। और मेरी हालत बहुत ही बेकार सी है। मेरा वॉइस भी बहुत अलग सा आ रहा होगा आपको, एक्चुअली ख़राब ही आ रहा होगा। सच में इतना ज़्यादा कोल्ड मुझे कभी भी नहीं हुआ है, मतलब बहुत ही बेकार हालत हो गई है। मेडिसिन मैंने ली लेकिन उसका कुछ इफ़ेक्ट ही नहीं हो रहा है, इतना ज़्यादा कोल्ड है। अभी 4-5 दिन हो गए, तो ऐसा सब चल रहा है। और आज ना मैं बहुत लेट उठ गई, मतलब मैं जल्दी उठी थी। फिर ये सब्जी बनानी थी मुझे टिफ़िन के लिए मेरे हस्बैंड को, वो बना के मैं फिर से सो गई। ये मेरा ट्राइपॉड मेरी बेटी ने तोड़ दिया, तो अभी मैं हाथ से ही शूट करी। तो क्या हुआ ना, मैं उनको सब्जी बना के दे दिया और फिर मैं सो गई। और लुत्वी भी रात, उसको भी कोल्ड हुआ है, बहुत ज़्यादा खांस रही थी रात भर, तो सोई नहीं है। तो हम लोग फिर से सो गए और मैं फिर 9:30 बजे उठ गई, मतलब इतना लेट मैं कभी नहीं उठती हूँ। तो और ये बीच बीच में मुझे कुछ कुछ काम दे रही है। तो ये भी मुझे मतलब अकेली रहती है ना, तो बहुत तंग करती है। और जब भी मुझे मतलब कुछ भी होता है तो वो ज़्यादा तंग करती है मुझे। और वो भी उसको भी मतलब ये नहीं है, वो भी बीमार है, मतलब थोड़ा उसको भी बीच बीच में खांसी बहुत ज़्यादा होती है। तो ऐसा सब है, इसलिए मैं आज ज़्यादा बात नहीं करना चाहती हूँ, क्योंकि मेरा गला बहुत ही ख़राब है। और ये नेल पॉलिश, मतलब 4-5 दिन से मैं कुछ भी नहीं कर रही हूँ। कितना गंदा लग रहा है, लेकिन मैं नहीं कर पा रही हूँ, मुझसे हो ही नहीं रहा है। घर का काम भी मुझसे नहीं हो रहा है, इतना ज़्यादा ये हो रहा है मुझे। तो ऐसा सब चल रहा है। चलिए फिर मैं आपको मिलती हूँ। मैं अभी घर की थोड़ी सी सफाई करूँगी, क्योंकि मैंने बहुत दिनों से कुछ भी नहीं किया है। 5-6 दिन हो गए अभी मैं रेस्ट ही कर रही हूँ। अभी भी मुझसे 100% नहीं हो पा रहा है, लेकिन क्या करें, मतलब कितना घर अपना गंदा रखेंगे ना, तो थोड़ा सा मुझे अभी करना है। तो चलिए मिलती हूँ मैं थोड़ी देर में आपको। मेरी नन्नू, वो जब भी मैं कुछ काम करने जाती हूँ ना, उसमें मतलब वो उसको करना ही होता है। अभी मैं झाड़ू मारती हूँ तो वो दूसरी झाड़ू लेके आ जाती है। जब मैं पोंछने लगती हूँ तो वो उसको भी वही करना होता है। अभी बज रहे हैं 11:30, 11:45 एक्चुअली, सॉरी। ए पढ़शील ग। सो अभी मैं नहाने जाऊंगी। बहुत लेट हुआ है, लेकिन मतलब ठीक है, क्या अभी कुछ अगर अपनी बॉडी अगर आपको बोल रही है रेस्ट करने के लिए, तो आपको उतनी रेस्ट कर लेनी चाहिए। और मैं मतलब मेरी थिंकिंग ऐसी है कि मतलब खुद को तकलीफ़ दे के आपको कुछ भी नहीं करना चाहिए। वो घर का काम हो या कोई और काम हो, जो भी है, ऐसा मेरा होता है। तो चलिए फिर मैंने मतलब सुबह के मॉर्निंग जो भी काम रहते हैं, बहुत ही इम्पोर्टेंट वाले काम, वो मैंने कर लिए हैं। जैसे कि मैंने बेड बना दिया,
मतलब पूरी सफाई तो पूरी तो नहीं की, बेडरूम की अभी तक मतलब झाड़ू पोछा वो नहीं किया मैंने। हमारा सिर्फ 1 BHK ही फ्लैट है, खुद का है। तो मतलब ज़्यादा बहुत ज़्यादा भी स्पेस नहीं है, बहुत ज़्यादा काम नहीं रहता है। मतलब 3 ही रूम रहते हैं, तो उसका बहुत बड़ा टेंशन नहीं है साफ़ सफाई का, तो अच्छे से आराम से हो जाता है। और मैंने कोई मेड वीड वो भी नहीं रखा है, क्योंकि मतलब मैं पूरा दिन घर पे ही रहती हूँ। मतलब पहले मैं जॉब करती थी, अभी जॉब भी नहीं करती हूँ, बेटी को ही बस देखना होता है। और वैसे तो कोई काम नहीं रहता है। अभी मैं थोड़ा बीमार हूँ, तो मुझे थोड़ी परेशानी हो रही है, लेकिन अदरवाइज़ मुझे कोई परेशानी नहीं होती है सब काम करते हुए। तो बस ऐसा है। तो ये था मेरा छोटा सा व्लॉग आज का। अभी मैं जाऊंगी नहाने, उसके बाद कपड़े अगर रहे तो वो भी लगाऊंगी मशीन में। और सबसे पहले तो अभी मैं ये नेल पॉलिश चेंज करूंगी, थोड़ा मेरे नेल्स को भी ट्रिम करना है, वो करूंगी। और पता नहीं 2-4 दिन से ना मेरे बाल बहुत ज़्यादा, ये देख सकते हैं आप कैमरे में, ये देखिए ऐसे, मतलब मैं अगर घुमाती हूँ ना फिंगर्स अपनी बालों से, तो भी इतने सारे बाल आ जाते, पता नहीं क्या हुआ है मेरे बालों को, जिसको आप मॉर्निंग रूटीन भी बोल सकते हैं। ये मेरा एक्चुअल मॉर्निंग रूटीन नहीं है, लेकिन जब मैं लेट उठती हूँ तो मेरा ये हो सकता है मॉर्निंग रूटीन। तो चलिए फिर मैं अपनी नेक्स्ट व्लॉग में आपको मिलूँगी। तब तक के लिए बाय।